मिस्टर अनुज सिंह जी प्लीज पिकअप द कॉल। अनुज सिंह जी आपका फ़ोन आया है, थोड़ी सी टाइम निकालकर फ़ोन को रिसीव करिए और बात करिए। बहुत ही जरूरी बात करनी है। अनुज सिंह जी प्लीज पिकअप द कॉल। प्लीज पिकअप द कॉल। अनुज सिंह जी प्लीज अपना फ़ोन को रिसीव करिए और बात करिए। बहुत ही जरूरी बात करनी है। छोटे भाई का फ़ोन आया।